साइंस पीवाईक्यू का नया क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का वेग आधा कर दिया जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा कितनी गुनी हो जाएगी या गतिज ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो पहले तो देखिए गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला होता है काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल्स टू हाफ mv²। हमें यहाँ पे वेग का 2 गुना करना है, ठीक है। वेग कितना था, यहाँ पे कर दिया है आधा, वेग आधा कर दिया है, तो गतिज ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो इसका स्क्वायर कितना होगा भाई ये बता दो, आपको आंसर मिल जाएगा। कितना, 1/4 गुना।